अर्जुन से पूछा गया था कल सुना। छोड़ा नहीं आता बजाने। गाना कहाँ से बोलने लगा कुछ मतलब उसको मतलब बजाइए ना पा रहा, डांस नहीं कर पा रहा। बोला एकदम पूरा जगह ऐसा ऐसा था। जगह तो कुछ नहीं बता, गाना ना बजाने गया था। जगह बोल रहा था वो ऐसा उसी कारण इतना बड़का तुम लोग दिखा दिक्कत होता है। हो गए तो नहीं जावे ना। काम करने में दिक्कत नहीं होता है। बोला हमको दिक्कत हुआ नहीं होता दिक्कत। फिर आधा रोड तो ठीक ही हो गया। वो अलग बात, हम उन्हें बोले